शुभ सकाळ आज 28 नवेम्बर गुरुवार चलतु जानिबा देश विदेशर 30 बड़ खबर मात्र 10 मिनिट रे। जदि एपर्यंत आपण माने वीडियो को लाइक करी नाहंती वीडियो को लाइक करी चैनल को सब्सक्राइब करी कमेंट माध्यम रे जणांतु आपण माने आम वीडियो केउ जिल्लारू देखुचंती। आउ चाषींको उत्पाद हेबनी नष्ट सरकार नेउछंती आवश्यक पदक्षेप। राज्य रे आवश्यक मुताबक शीतल भंडार पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप रे खोला जिवो बोली आज विधानसभार द्वितीय दिन रे उपमुख्यमंत्री कनक वर्धन सिंहदेव कहिसंती। विधायक संजली मुर्मू जानिबाकू चाहिथिले कि बांगिरीपोषीर कुलियोना और अन्य ब्लॉक रे उत्पादन हेउथिबा लेंबू संरक्षण करी रखिबाकू कोनोसी शीतल भंडार हेबाकू जाउछि कि नाही। उपमुख्यमंत्री सिंहदेव कहिसंती कि सरकार सब डिविजन स्तर रे 52 शीतल भंडार प्रतिष्ठा करबाकू निष्पत्ति नेइछंती, किंतु सरकार आवश्यक मुताबक शीतल भंडार प्रतिष्ठा पई आगामी दिन रे चिंता करिवे। परवर्ती खबर चलित शिक्षा वर्षरू ओडिशा रे जातीय शिक्षा नीति बा NEP 2020 लागू हेबा नेई मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी घोषणा करितबा बेले परवर्ती समय एनेई उच्च शिक्षा विभाग पक्षरु विज्ञप्ति प्रकाश पाइथिला। 2024-25 शिक्षा वर्षरू स्नातक बा UG रे एहा लागू हेबा नेई विज्ञप्ति रे कहा जाइथिला। नूतन शिक्षा नीति 2020 अनुसार राज्यर शिक्षानुष्ठान मानकरे 4 वर्षिया स्नातक पाठ पढ़ा हेबो। एथि सहित प्रति शिक्षा वर्ष परे योग्य छात्र छात्री को प्रमाणपत्र प्रदान करा जिवो। परवर्ती खबर राज्य में 1,77,068 जन मृत हिताधिकारी चिन्हट होइछंती। KYC प्रक्रिया जरिया रे एही मृत हिताधिकारी को चिन्हट करा जाइछि। राज्य में मोट 3,36,35,918 हिताधिकारी अछंती। वर्तमान सुधा 2,69,23,830 जनकर KYC जांच सरिछि। सेहिपरि 6,19,836 नुआ राशन कार्ड पाई आवेदन करिसंती। गृह रे खाद्य जोगाण मंत्री कृष्णचंद्र पात्र राशन उपभोक्तांको संक्रांत रे उत्तर रखिसंती। तेबे भूत हिताधिकारी बाबद रे जणा पड़िबा परे पूरा तालिका रे संशोधन करा जिवो। भूत हिताधिकारी नाँ को तालिकारु हटा जाई जेतिकी स्थान खाली हेबो सेठारे योग्य हिताधिकारी को शामिल करा जिवो एवं सेमानकु यथाशीघ्र राशन जोगाई देबार बंदोबस्त करा जिवो बोली मंत्री कहिसंती। परवर्ती खबर गंधमार्दन को नहीं गृह रे उद्वेग बिजेडीर आक्षेप को खंडन कले केभी। दोष स्वीकार पाई देले परामर्श। प्रसन्न गृह रे प्रश्न करथिले कि सरकारंक ठारू अनुमति ताकू दिया जाइछि कि गंधमार्दन को आदानी को देबा लगी गंधमार्दन पहाड़रू बक्साइट खनन पाई काहाकू देबाकू लक्ष्य रखिचंती कि सरकार ताहार स्पष्टीकरण दियंतु सरकार बोली कहिथिले प्रसन्न। जार उत्तर रखी उपमुख्यमंत्री केभी सिंहदेव कहिथिले जमी आदानी कंपानी किनिबा बीजेडी सरकार रे होइछि। गंधमार्दन पहाड़ को कोनोसी मते मोहन सरकार का हाथ को टेकी देबे नाही। जदि किछि हुए मु मध्य आपण मानक सह आंदोलन रे शामिल हेबी बोली कहिथिले केभी। परवर्ती खबर 941 जन अग्नियोद्धा को नियुक्ति पत्र बांटिले मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी। खाली थिबा पदवी पूरण करिबा पाई नियमित भावे समीक्षा करा जाउछि। 10,000 पदवी शीघ्र पूरण करिबा पाई सरकार पदक्षेप नेइछंती। भुवनेश्वर रे आयोजित एक नियुक्ति समारोह रे मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी बुधवार संध्या रे एहा कहिसंती। परवर्ती खबर सोशल मीडिया रे आउ चलिबो नाही अश्लील कंटेंट। केंद्र सरकार आनिबे आईन एणिकी फेसबुक इंस्टाग्राम व्हाट्सएप आप यूट्यूब परी विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म रे आउ अश्लील कंटेंट चलिबो नाही। केंद्र सूचना और प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव सूचना दैछंती। केंद्र मंत्री कहिसंती सोशल मीडिया रे शेयर हेउथिबा अश्लील कंटेंट उपरे कार्यानुष्ठान ग्रहण करिबा पई प्रस्तुति चलिछि। परवर्ती खबर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गस्त को नहीं चलचंचल राज्य बीजेपी शिविर। आसंता 29 तारिख रे मोदी भुवनेश्वर रे पहुंचीबा नहीं कार्यक्रम रही। प्रथमे डीजी सम्मेलन रे जोग देबा परे दलीय कार्यक्रम रे जोग देबे। तेबे भुवनेश्वर विमान बंदर पहुंचीबा परे तांकु प्रथमे स्वागत संबोधना दिया जिवो। एहा परे से बीजेपी कार्यालय रे रात्र भोजन करिवे।
परवर्ती खबर ओडिशा रे सृष्टि हेबो चाकरी 1.5 लाख लोक पाइबे निजुक्ति एने बड़ घोषणा करिसेंती मुख्यमंत्री मोहन माझी 5 वर्ष रे 1.5 लाख लोकंकु निजुक्ति दियाजिबो बोली मुख्यमंत्री कहिसेंती। अग्नियोद्धा निजुक्ति समारोह रे आज मुख्यमंत्री जोग देइथिबा बेले एही घोषणा करा जाइछि। निकट रे 16,009 जन प्राथमिक शिक्षकंकु निजुक्ति देइथिलु। खूब शीघ्र 2,000 रु ऊर्ध्व गृहरक्षींकु निजुक्ति प्रदान करा जिवो। 5 वर्ष मोट 1.5 लाख निजुक्ति सृष्टि करने लक्ष्य रखा जाइतिबा कहिसेंती मुख्यमंत्री मोहन माझी। परवर्ती खबर बांग्लादेश रे हिंदुंको प्रति बर्बरता ग्रेनेड माडरे जणे मृत 10 आहत। बांग्लादेश रे इस्कन महंत चिन्मय कृष्ण दास गिरफ हेबा परे एबे पुलिस हिंदू विरोध रे कठोर कार्यानुष्ठान ग्रहण करबा सह लाठी चार्ज ओ साउंड ग्रेनेड माड करिथिला। एथिरे जणे प्राण हराइथिबा बेले 10 जन आहत होइछंती। परवर्ती खबर सुभद्रा पाई बदलिला बैंक खोलिबा समय। गणमाध्यम रे खबर बाजिबा परे बदलिछि समय। हिताधिकारी को अधिक समय देबा पाई दिन 10टा बदल रे 8:30 रे आज बैंक खोलिछि। केवाईसी अपडेट पाई हेउथिबा प्रबल भिड़ को दृष्टि रखी शीघ्र खोलिबा पाई निष्पत्ति नेइछंती बैंक कर्तृपक्ष। परवर्ती खबर राज्य रे स्कूल स्तर रे लागू हेबो एनईपी एने गृहरे प्रतिक्रिया देइछंती स्कूल और गणशिक्षा मंत्री नित्यानंद गंड। गोटिए परे गोटिए काम सरकार हाथ को नेइछंती। एथि सह 6टी सब कमिटी गठन हेबो। सेथिरे सुपारिश करा जाई समस्तक मतामत नेई एनईपी लागू करा जिवो। गत दिन गुड़िकरे शिक्षक अभाव को पूर्ण करबा व्यवस्था आमे करूछु। शिक्षा क्षेत्र रे जहा आवश्यक ताहा विभाग पूर्ण पाई चेष्टा करुछि। परवर्ती खबर 45 दिन पूर्वरु हिताधिकारी को मिलिबो चाउल। आंबटाकुआ प्रसंग को नहीं उत्तर रखिले मंत्री। आंबटाकुआ जनित मृत्यु प्रसंग मृतकंक घर को अधिकारी माने जाई निरीक्षण करिबा परे जणा पड़िछि जे सेमानंको घरे यथेष्ट परिमाणर राशन मौजूद थिला। बिना केवाईसी रे सेमानंकु भी राशन दिया जाइछि। मेडिकल रिपोर्ट रु स्पष्ट जे खाद्य विषक्रिया पाई 3 जनक जीवन जाइछि। मृतकंक परिवार को आर्थिक सहायता भी दिया जाइछि। एसबु परे भी एई भली अकाल मृत्यु को रोकिबाकू प्रक्रिया को आहुरी सरल करिबाकू सरकार किछि पदक्षेप नेइछंती। एणिकी 45 दिन पूर्वरु हिताधिकारी मानकू चाउल मिलिबो। दुर्गम अंचल रे राशन केंद्र बढ़ा जिवो एवं मासे रु 2 मासर राशन एकाथरे दिया जिवो बोली स्पष्टोक्ति रखिछंती मंत्री कृष्णचंद्र पात्र। परवर्ती खबर लिंगराज मंदिर भितरे सिगारेट वीडियो भाइराल परे जोर धरिला चर्चा। लिंगराज मंदिर रे सिगारेट टाणीबार फोटो भाइराल होईछि। एही फोटोटी देवी प्रसाद दास नामक जणे व्यक्तिंकर बोली जणा पड़िछि। परवर्ती खबर नवेम्बर शेष हेबाकू जाउछि। उत्तर भारत रे ठंडा पड़िबा आरंभ होई गलानी। पार्वत्यांचल रे बरफपात आरंभ होई जाइतिबा बेले खूब शीघ्र केतेक राज्य रे कुहुड़ी मध्य अनुभूत हेबो। तेबे आगामी डिसेम्बर सबुठु शीतलतम मास साब्यस्त हेबो। पाणीपाग विभागक अनुसार डिसेम्बर रे भीषण ठंडा पड़िबो। उत्तर भारत रे लोके तापमात्रा ह्रास सहित कुहुड़िया पाग मध्य अनुभव करिवे। चलित वर्ष प्रशांत महासागर रे ला निना इफेक्ट देखिबाकू मिलिछि। अनुमान अनुसार जो वर्ष प्रशांत महासागर स्वाभाविक रु अधिक ठंडा रुहे से वर्ष शीतल पवन एसीय देशों आड़कू मुहाई थाए। एहार प्रभाव केवल भारत नुहे पाकिस्तान अफगानिस्तान म्यांमार और श्रीलंका रे मध्य अनुभूत होइथाए। परवर्ती खबर पुरी रे नौसेना दिवस प्रस्तुति जोरदार होइछि। पुरी उपकूल मुहां हेलानी नौसेनार युद्ध जहाज। भारतीय स्थल सेनार 8टी युद्ध टैंकर मध्य पुरी बेलाभूमि रे पहुंचिछि। बीएमपी नामक टैंकर मध्य प्रदर्शन रे शामिल हेबो। पुरी ब्लू फ्लैग बीच रे स्वतंत्र एनक्लोजर प्रस्तुत रहिछि। 7500 अतिथिंक पाई व्यवस्था करा जाइछि। 3 सेना मुख्यंक पाई मध्य स्वतंत्र प्रस्तुति होइछि। परवर्ती खबर महाराष्ट्र विधानसभा निर्वाचन परिणाम घोषणा परे मुख्यमंत्री किए हेबे ताकू नेई सस्पेंस जारी रहिछि। नुआ सरकार को नेई स्थिति स्पष्ट होई नाही। महाराष्ट्रर परवर्ती मुख्यमंत्री पाई भारतीय जनता पार्टी एवं शिवसेना बा सिंधे मध्यरे छकापंजा जारी रहिछि। एहारी भितरे सिंधे गोष्ठीर नेतांक बड़ बयान सामना को आसीछि। आमे उद्धवंक परि नुहे सीएम भाबे फडणवीस को स्वीकार करिबु। सिंधे गोष्ठी सांसदों बयान।
ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ପାକିସ୍ତାନ ପରେ ଆଇପିଏଲ୍ରୁ ବାଂଲାଦେଶ ଖେଳାଳିଙ୍କୁ ବାଦ୍ ବିସିସିଆଇ ଦେଲା ବଡ଼ ସଂକେତ। ବାଂଲାଦେଶର 12 ଖେଳାଳି ନିଲାମ ପାଇଁ ନାଁ ପଞ୍ଜୀକରଣ କରିଥିଲେ। କହିବାକୁ ଗଲେ ଏହି ଦେଶକୁ ବେଶ୍ ନିରବତାର ସହ ଆଇପିଏଲ୍ରୁ ଅଲଗା କରି ଦିଆଯାଇଛି। ଏହି ଦେଶରେ ଶାସନ କ୍ଷମତା ବଦଳିବା ପରେ ହିନ୍ଦୁଙ୍କ ଉପରେ ଅତ୍ୟାଚାରର ଥମିବାର ନାଁ ନେଉନାହିଁ। ଏହାକୁ ନେଇ ଭାରତ କଡ଼ା ଆପତ୍ତି ପ୍ରକାଶ କରିବା ସହ ଏହି ଘଟଣାକୁ ଘୋର ନିନ୍ଦା କରିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ଭାରତରେ ନିର୍ମିତ ଟ୍ରେନ୍ ରୁଷ ଭଳି ବଡ଼ ଦେଶରେ ଚାଲିବାକୁ ଯାଉଛି। ରୁଷ ଲୋକେ ଯେତେବେଳେ ଭାରତ ନିର୍ମିତ ଟ୍ରେନ୍ରେ ଯାତ୍ରା କରିବେ ଏହା ଭାରତ ପାଇଁ ବଡ଼ ଗର୍ବର ବିଷୟ। ଟାଇମ୍ସ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ରିପୋର୍ଟ ମୁତାବକ ରେଳ ମନ୍ତ୍ରାଳୟର ଏକ ବରିଷ୍ଠ ଅଧିକାରୀ କହିଛନ୍ତି ଯେ ରୁଷ ନିଜ ଘରୋଇ ଆବଶ୍ୟକତାକୁ ପୂରଣ କରିବା ଲାଗି ଭାରତରେ ଟ୍ରେନ୍ଗୁଡ଼ିକୁ ଏବଂ ଏହାର କମ୍ପୋନେଣ୍ଟସ୍ ମ୍ୟାନୁଫ୍ୟାକ୍ଚର କରିବା ଲାଗି ବ୍ୟାକୁଳ ଅଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ପ୍ରତି 5 ଜଣରେ ଜଣେ ନାବାଳିକାର ହେଉଛି ବିବାହ। ବାଳ ବିବାହ ଓ ବେଆଇନ ବିବାହକୁ ରୋକିବାକୁ ଯେତେ ଆଇନ କଟକଣା ଲଗାଇଲେ ମଧ୍ୟ ଏହିପରି ବିବାହ ହେବା ଉପରେ ଲାଗୁନି ରୋକ। ଗତ ବର୍ଷ ସରକାରଙ୍କ ତରଫରୁ ପ୍ରାୟ 2 ଲକ୍ଷ ବାଳ ବିବାହ ରୋକା ଯାଇଥିଲା। କିନ୍ତୁ ଏବେ ମଧ୍ୟ ଦେଶରେ ପ୍ରତି 5 ଜଣରେ ଜଣେ ନାବାଳିକା 18 ବର୍ଷ ପୂର୍ବରୁ ବିବାହ କରୁଛନ୍ତି ବୋଲି ବୁଧବାର ମହିଳା ଓ ବାଳ ବିକାଶ ମନ୍ତ୍ରୀ ଅନ୍ନପୂର୍ଣ୍ଣା ଦେବୀ ଏହି ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି।